हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है टेक्नोलॉजिकल गाइस। मेरे आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी, अगर आप भी इंस्टाग्राम रील्स को जब भी ओपन कर रहे हैं तो किसी भी इंस्टाग्राम रील्स को जब आप देख रहे हैं तो उसमें साउंड नहीं आ रहा है और साउंड की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉर्ट आउट कर सकते हैं, इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। सो गाइस, अगर आइए स्टार्ट कर लेते हैं मेरी आज के इस वीडियो को। आपको सबसे पहले अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है और यहाँ रील्स वाले सेक्शन पे जाना है। देखिए, यहाँ से आपको साइड से एक बार चेक कर लेना है, यहाँ से आपकी जो आवाज़ है फ़ोन की वो कम ज़्यादा तो नहीं है। अगर आपको यहाँ से बंद ज़्यादा लग रही है तो इसको ऑन कर ले, यहाँ से बंद तो नहीं है। और दूसरी चीज़, आपको फ़ोन के सेटिंग में जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, वहाँ से देख लें आपका फ़ोन म्यूट तो नहीं है। अगर ये म्यूट था तो इसको साउंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लें और यहाँ पे आप सिस्टम साउंड पर क्लिक करके यहाँ से सिस्टम की साउंड चेक कर ले, ये कम ज़्यादा है या नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है। ये सारी प्रोसेस आप अप्लाई करके देख लें और अब अपने रील्स में जा कर के यहाँ पर टैप करके देखें कि आपको कहीं ऐसा तो दिक्कत नहीं आ रही है साउंड वाली प्रॉब्लम। अब आप जैसे ही ये सारी प्रॉब्लम करेंगे, आपके फ़ोन में जो इंस्टाग्राम रील्स है उसमें साउंड की आवाज़ आने लग जाएगी, किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सो गाइस, वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।